एक कॉलोनी के अंदर 3 डॉग्स के बच्चे काम कर रहे थे। तभी एक बच्चा कॉलोनी के बाहर लटका हुआ था और पेंट कर रहा था जो ऊपर रस्सी पड़कर खड़े थे। वह शरारती बच्चे थे। उन्होंने मस्ती मस्ती में उसे बच्चों को नीचे गिरा दिया और उसे बहुत चोट लगी। फिर भी वह अपनी जिंदगी जीना चाहता था और अपनी एक कहानी लिखना चाहता था। इसका यह स्ट्रगल देखकर आप सबका मन भावुक हो जाएगा। अपनी माँ के लिए एक सब्सक्राइब करें। तुम्हें माँ की कसम है, एक कॉर्गी जो भरपूर मेहनत कर रहा है, अपना सर्वश्रेष्ठ जीवन जीने का प्रयास कर रहा है। तुम ये क्या कर रहे हो? मैं इस कॉर्गी को 10,000 रुपए ट्रांसफर कर रहा हूँ और उसके लिए एक खुशहाल कहानी लिख रहा हूँ।